मैंने अपने दोस्त के मोबाइल में ये एक सेटिंग गड़बड़ कर दी थी। अच्छा। अब जैसे ही वो मोबाइल को चार्ज लगाने गया तो उसके मोबाइल से कुछ ऐसी वाली आवाज निकली और ये सुनकर उसके पेरेंट्स बोले है ये लोना। फिर उसने शर्म के मारे जैसे ही चार्जर निकाला फिर ये वाली आवाज आई। क्यों निकाला मुझे? फिर उसने मुझसे कहा कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पे। अब बता भी दो कैसे किया। तो इसके लिए सिंपल सा मैंने दोनों अपनी फेवरेट टोन डाउनलोड कर ली यूट्यूब से और अपने मोबाइल में ये पावर साउंड वाला ये वाला ऐप डाउनलोड किया। इसको खोला, ऊपर प्लस पे क्लिक किया, कनेक्ट पे क्लिक किया और अपना ऑडियो सेलेक्ट किया और सेव कर दिया। ऐसे ही दूसरी बारी में डिस्कनेक्ट पे क्लिक किया, अपनी टोन सेलेक्ट किया और सेव पे क्लिक कर दिया। अब मैं जब भी अपने फोन को चार्ज लगाता हूँ तो ऐसी आवाज आती है। क्यों निकाला मुझे? क्यों निकाला मुझे?